AC technician अस्सलाम AJK. वालेकुम। मैं आज हायर की वॉशिंग मशीन 8050 का रिव्यू करूँगा। देखते हैं ये कितनी अच्छी, इसका म्यार कैसा है। AC technician AJK. इसको अनबॉक्स करता हूँ। अनबॉक्स कर दिए। देखते हैं इसकी कितनी गारंटी है। माशाल्लाह बहुत खूबसूरत मशीन है ये। अंदर से देख रहे हैं, इसका अंदर से ड्रम काफ़ी बड़ा है, इसमें भी फिल्टर वगैरह लगे हुए हैं। 3 पिन शू है इसका। ये बहुत अच्छी वायर भी बहुत अच्छी लगी हुई है।